हेलो दोस्तों, एसके इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपको स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। ये V12 DC स्टैंड मॉसफेट फाइन के नाम से एक एम्पलीफायर है 5400 वाट। ये मेरे पास दोस्तों रिपेयर होने के लिए आया, जिसका मॉडल नंबर है MRVF 806। मॉसफेट बेस्ड एम्पलीफायर है ये, लिखा हुआ है। अब जो भी होगा हम देखेंगे। इसके अंदर जो प्रॉब्लम है आप देख सकते हैं। ये मेरे पास सेट जो है ये ऐसी कंडीशन में आया है, जैसे इसमें स्पीकर कनेक्ट करते हैं तो रेड लाइट आ जाती है। यहाँ पे जो लाइट दिख रही है आपको, एक यहाँ पे लाइट दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, आपको इंडिकेटर दिखाई दे रहा होगा एक वाइट सा, ये वाला। इसमें रेड इंडिकेटर आता है। वैसे नॉर्मल मोड में ग्रीन आता है जब हमारा स्पीकर सही चलता है, लेकिन इसमें स्पीकर कनेक्ट करते हैं, ऑडियो देते हैं, तो दोस्तों ये रेड हो जाता है। मतलब इसके अंदर, बोर्ड के अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ चला करके। इसमें रेड आता है, कभी कभी ग्रीन ही रहता है, लेकिन साउंड तो आ ही नहीं रहा है। जैसे यहाँ पे मैंने एक सबवूफर रख रखा हुआ है, मतलब स्पीकर है। तो इसमें टोटली 4 चैनल है। एक चैनल यहाँ पे है, एक चैनल यहाँ पर है, एक चैनल यहाँ पर है, एक चैनल यहाँ पर है, यानी कि इसके अंदर 4 एम्पलीफायर सेक्शन है। अब इसको चलाने के लिए क्या सीन है वो देखेंगे। पहले यहाँ पे हम 12 वोल्ट देते हैं इसके अंदर। तो हमने यहाँ से 12 वोल्ट दिया। 12 वोल्ट देने के बाद आप देख सकते हैं ग्रीन लाइट है, तो ये ऑपरेशन मोड में ओके है। अब यहाँ पे हम इसका स्पीकर कनेक्ट करते हैं। ये हमने स्पीकर कनेक्ट कर दिया चैनल नंबर 1 पे। और यहाँ से अगर हम दोस्तों कोई भी ऑडियो दे रहे हैं ना, तो इस पर फर्क नहीं पड़ रहा। ऑडियो देने के लिए यहाँ पे सिग्नल दे रखा है चैनल नंबर 1 2 3 4। तो यहाँ पे 1 2 3 4 पे हम ऑडियो दे देते हैं। ये हमने यहाँ से ऑडियो दी, ठीक है। ऑडियो दी। अब इसके वॉल्यूम वगैरह बढ़ाएंगे और देखेंगे कि ये काम करते हैं। पहले मैं इसको यहाँ से कनेक्ट करता हूँ। मतलब जो मैंने यहाँ पे ये लगा रखा है ऑडियो के लिए, देखिए सोर्स जो लगा रखा है, मैं पहले इसको कनेक्ट करता हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों, मैंने कनेक्ट कर दिया है। कनेक्ट होने की ये पहचान होती है कि इसमें इस तरह का साउंड, मतलब लाइटें जलने लगती हैं। और मैं इसकी दोस्तों वॉइस भी दिखाता हूँ। ये मेरे पास रिमोट है इसका। अब मैं यहाँ से वॉइस दिखाता हूँ। देखते U50 आ रही है। और इसमें देखिए यहाँ पे ये पिनें लगी हुई हैं और ये सीधी हमारी यहाँ पे कनेक्ट है। और इसके अंदर दोस्तों आप देख सकते हैं पावर भी आई हुई है। अब यहाँ से हम चलिए दोस्तों इसके वॉल्यूम बढ़ाते हैं। और स्पीकर देख सकते हैं आप कनेक्ट है, स्पीकर भी हमारा ठीक है। तो यहाँ से आप देखेंगे इसमें कुछ सेलेक्टर दिए हुए हैं। तो हाई पास लो पास के लिए है, ये तो हमारा ऑन है सारे। यहाँ से तो हमारा कोई मतलब है नहीं इसका। अब यहाँ से देखिए इनपुट लेवल को हम बढ़ाते हैं, ये देख सकते हो, ठीक है ना। इनपुट लेवल हमने बढ़ा दिया है, देख सकते हैं। लेकिन स्पीकर में हमारा कोई भी साउंड नहीं आ रहा है, देखिए आप देख सकते हैं बढ़ा हुआ है। तो चलिए दोस्तों इसे ओपन करके देखते हैं, खोल के देखते हैं इसके अंदर क्या प्रॉब्लम हुई है। मैं कैमरा को सेट करता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। अब देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे एम्पलीफायर को रख लिया। सबसे पहले इसे खोलना कहाँ से, वो आ जाइए। पहले यहाँ से स्पीकर के कनेक्टर हटा देता हूँ। मैंने स्पीकर का कनेक्टर यहाँ से हटा दिया, बैटरी का हटा दिया, और यहाँ से इसकी ऑक्स लीड हटा दी, ठीक है। इसको हम बैक साइड से आ जाएंगे। बैक साइड से आप देखेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक प्लेट लगी हुई मिलेगी, मतलब जहाँ से स्टैंडिंग किया जा रहा है। अब इसको यहाँ से दोस्तों इसके साबिये पेच खोल लेने हैं। इसका क्या मैकेनिज्म है, कैसे रिपेयर करना है, कहाँ पे कितनी वोल्टेज आनी चाहिए, कंप्लीट दिखाऊंगा दोस्तों। वीडियो लास्ट तक देखना, आपसे ये रिक्वेस्ट है। क्योंकि दोस्तों इन चीज़ों के रिपेयर करने काफ़ी ज़्यादा पैसे ले लिए जाते हैं और काफ़ी इंटरेस्टेड चीज़ें होती हैं ये। तो आप देख सकते हैं इसमें फाइनली एक बोर्ड आपको दिखाई दे रहा होगा नीचे की तरफ, एक बोर्ड दिखाई दे रहा होगा ऊपर की तरफ। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारा पूरा का पूरा बोर्ड है। इसमें काफ़ी सारे ट्रांजिस्टर भी लगे हुए हैं, काफ़ी सारे मॉसफेट भी हैं। अब इसमें ट्रांजिस्टर कौन से हैं, मॉसफेट कौन से हैं, डायोड कौन से हैं, कैसे चेक करनी है, कहाँ पे कितनी वोल्टेज आनी है, कंप्लीट बताऊंगा। समझना बात को। चलिए थोड़ा सा आपको लाइट फिल कर देते हैं, आपको प्रॉपर दिखे। अब आपको हर एक चीज इसमें प्रॉपर दिखाई दे रही होगी। अब यहाँ पे दोस्तों समझने की बात क्या है कि सबसे पहले स्टार्टिंग हमें रिपेयर करना कहाँ से है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, इधर की तरफ आप जहाँ पे ये एक ट्रांसफार्मर की तरह देख रहे हैं, गोल सा ये कॉइल की तरह, ये एक ट्रांसफार्मर है। ये क्या काम करता है, यहाँ से स्टेप डाउन वोल्टेज से स्टेप अप वोल्टेज बनाता है। वो कैसे करता है, एन चैनल के मॉसफेट लगे होते हैं यहाँ पे ये वाले। और इसको जैसे यहाँ से पावर सप्लाई निकलती है, वो आती है डायोड पे, डायोड से इन दोनों कैपेसिटर पे। यानी कह सकते हो ये जो डायोड कैपेसिटर लगे हुए हैं छोटे, इधर की तरफ जहाँ पे कनेक्शन इनपुट है ये 12 वोल्ट के हैं। और ये जो कैपेसिटर है एक हमारा 25 वोल्ट, एक 25 वोल्ट, इस तरह से मतलब 25-25 वोल्ट आनी चाहिए। तो इनके जंपर भी लगे हुए हैं। चलिए सबसे पहले हमें जो चेक करना है वो पावर सप्लाई को ही चेक करना है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इसको सीधा करेंगे पहले और इसके अंदर पावर सप्लाई देंगे। तो हमने यहाँ से इसके अंदर सबसे पहले पावर सप्लाई ही देनी है। इससे हमारा क्या होगा, कि अगर हमारी पावर सप्लाई ठीक होगी ना तो हम फिर आगे काम करेंगे। पावर सप्लाई ठीक नहीं होगी तो बात अलग है। अब देख सकते हैं दोस्तों, हमने एम्पलीफायर को सीधा कर लिया है। हम यहाँ पे मल्टीमीटर लेंगे।
ये हमने मल्टीमीटर ले लिया। मल्टीमीटर लेने के बाद एक प्रोब इसकी ग्राउंड कर लेनी है। ग्राउंड यानी कि बॉडी एरिया जो है इसका, यहाँ पे बॉडी एरिया है इसका। अब हमें देखना है यहाँ पे एक कैपेसिटर यहाँ लगा हुआ है, एक कैपेसिटर यहाँ लगा हुआ है। उससे पहले ये कैपेसिटर इन पे वोल्टेज चेक करते हैं, प्लस की वोल्टेज। तो प्लस की वोल्टेज दोस्तों इधर की तरफ माइनस का निशान है, आप देख सकते हैं, ये देखिए, और इधर की तरफ प्लस का निशान है। तो प्लस के निशान की तरफ एक जंपर लगा हुआ है, इसकी वोल्टेज देखते हैं। तो देख सकते हैं 12.35 वोल्टेज बिल्कुल सही है, देख सकते हैं, ठीक है। यानी कि इसके इन कैपेसिटर के प्लस वाले पॉइंट पे 12 वोल्टेज आ रही है। अब यहाँ पे दो कैपेसिटर ये लगे हुए हैं। इस कैपेसिटर में यहाँ पे जो बीच वाला माइनस पॉइंट है इस कैपेसिटर का, ये इस कैपेसिटर का प्लस पॉइंट, ये आपस में ग्राउंड हो गया। तो यहाँ पे ग्राउंड पॉइंट आ रहा है, जंपर देख सकते हैं, ये वाला पॉइंट जो है, मतलब यहाँ से आप पास से देखिए, ये देखिए, ये देखिए, मतलब यहाँ से आपको देखेंगे जो यहाँ का जो ये पूरा एरिया है ना, काला काला भाई बीच में लाइन खींची हुई है, अलग है, ये वाले पॉइंट अलग है, और ये पॉइंट अलग है, ये बीच वाला ग्राउंड है। तो इसमें दोस्तों यहाँ पे माइनस की तरफ एक जंपर ये दिखाई दे रहा होगा, और प्लस की तरफ आपको अलग जंपर दिखाई दे रहा होगा, यहाँ यहाँ की तरफ देखिए, यहाँ से आ रहा है ये वाली लाइन। मतलब जो कहने का ये है कि इधर का जो प्लस है यहाँ पे, और इधर का जो माइनस है यहाँ पे, आपको वोल्टेज चेक करनी है कि बराबर बननी है नहीं बननी है, बूस्ट होके। तो चलिए चेक करते हैं। तो माइनस के 24 वोल्टेज आप देख सकते हैं बिल्कुल सही आ रहे हैं, इधर माइनस के 24 वोल्टेज हैं। तो उधर की तरफ प्लस के 24 वोल्टेज होने चाहिए। तो प्लस के 23.90 वोल्टेज आ रही, जो कि ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, यानी कि प्लस के वोल्टेज भी ठीक है और यहाँ पे माइनस के वोल्टेज भी ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, पावर सप्लाई हमारी बिल्कुल ओके है। अब हमारा पावर सप्लाई से कोई मैटर नहीं है। अब हमारा चैनल इसमें से चारों नहीं चल रहे। अब चारों एकदम से दोस्तों नहीं खराब हो सकते, समझना मेरी बात को। चारों नहीं चल रहे, चारों में से कोई सा भी चैनल नहीं चल रहा है, मैं आपको दिखाना भूल गया था, लेकिन पर इसका चैनल चारों ही नहीं चल रहे हैं, ठीक है ना। कस्टमर कहना था कोई नो साउंड है, कोई साउंड नहीं आ रहा है, एकदम से चलते चलते ही हुआ था। अब भाई हमारा जब ऐसी कंडीशन बनती है ना, जब चारों ही चैनल नहीं चल रहे हैं और सप्लाई ओके हो, तो समझना मेरी बात को, मैं कहना क्या चाहता हूँ, तब आती है हमारी ऑडियो सेक्शन में प्रॉब्लम। अब ऑडियो सेक्शन में प्रॉब्लम है कहाँ पे, कैसे बनी, कितनी वोल्टेज चेक करनी चाहिए, चलिए वो दिखाता हूँ। सबसे पहले इसका ऑडियो सेक्शन हमें खोलना होगा। ऑडियो सेक्शन का मतलब है जहाँ पे आपने ये सारा कनेक्शन रहता है, इनपुट आउटपुट, ये तो इन्हें खोल लेते हैं। यहाँ पे एक पेज दिया हुआ है, इसको भी खोलते हैं, और एक पेज हमारा इधर की तरफ दे रखा है, इसको भी खोल लेते हैं। ये हमने यहाँ से खोल लिया। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे 3 कनेक्टर लगे हैं, पहले इसको भी हटा लेते हैं। ये हमने हटा लिया जी। हटाने के बाद अगर आप देखेंगे तो दोस्तों आपको कुछ दिखाई दे रहा होगा। मैं थोड़ा सा भी आपको दिखाता हूँ जूम करके, समझना बात को, क्या दिखाऊंगा। देखिए ऑडियो सेक्शन जो होता है, ऑडियो सेक्शन यहाँ से इतना, ये जो है ना, ये सारा ऑडियो सेक्शन है। ऑडियो सेक्शन को चलाने के लिए दोस्तों कुछ वोल्टेज होती हैं जो कि काफी इंपोर्टेंट वोल्टेज होती हैं। कौन सी वोल्टेज है दोस्तों, जैसे कि आपकी 5 वोल्टेज, 12 वोल्टेज, प्लस के 12, माइनस के 12। चलिए मैं इस मैट पे रख लेता हूँ जिससे कि आपको क्लियरली दिखाई दे और समझ में आ जाए। देखिए ये हमारा ऑडियो बोर्ड है। ऑडियो बोर्ड में आपको बड़ी बड़ी 2 रेजिस्टेंस दिखाई दे रही है, एक रेजिस्टेंस यहाँ पर है, एक रेजिस्टेंस यहाँ पर है, और इसके जस्ट बराबर में आपको एक कैपेसिटर दिखाई देगा। एक कैपेसिटर ये है और एक कैपेसिटर ये है। तो हमें एक तरफ प्लस की 12 वोल्टेज, एक तरफ माइनस की 12 वोल्टेज होनी चाहिए। कहाँ पे होनी चाहिए, कैसे होनी चाहिए, चलिए दिखाइए, दिखाता हूँ। थोड़ा सा जूम करता हूँ, थोड़ा सा यहाँ से, ये मैंने थोड़ा सा यहाँ जूम किया, ये देखिए आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पे 2 हमारे क्या लगे हुए हैं, एक जीना डायोड ये लगा हुआ है और एक जीना डायोड ये लगा हुआ है। इस जीना डायोड में आप देखेंगे कि यहाँ से जो ये कनेक्ट है ना, इधर के जो पॉइंट कनेक्ट है, इधर के पॉइंट, ये हमारे ग्राउंड पॉइंट से कनेक्ट है। ये दोनों पॉइंट ग्राउंड पॉइंट से कनेक्ट है, ये वाला भी और ये वाला भी, ठीक है। मतलब ये ग्राउंड आ रहा है यहाँ से, ये जो कैपेसिटर मेन कैपेसिटर लगा हुआ है, ये बेड़े वाले, यहाँ से दोनों कैपेसिटर का ग्राउंड आ रहा है। अब यहाँ से आप देखेंगे ये जो हमारी रेजिस्टेंस लगी है, ये रेजिस्टेंस है, एक तो देखिए ये हट सी रही है, और देखिए दोस्तों ये वाली भी हटी हुई सी हो रही है, देख सकते हैं आप, ये देखिए ये वाली भी हटी हुई सी हो रही है। तो इनके दोस्तों माइनस प्लस वोल्टेज चेक करेंगे कि ये आ रही है नहीं आ रही है। तो देखिए दोस्तों ये रेजिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा हीट हो रही है फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा हीट है। तो ये काम क्या करती हैं रेजिस्टेंस यहाँ पे। अब हमें पता कैसे लगा कि हमें हमें यहाँ पे फॉल्ट चेक करना है, समझना। शुरुआत में जो कैपेसिटर लगे हुए हैं ये 2, बीच में ये देख सकते हो 2 कैपेसिटर लगे हुए हैं, एक उल्टा कैपेसिटर लगा हुआ है, एक सीधा कैपेसिटर लगा हुआ है। तो यहाँ पे से जो
वोल्टेज आई ना यहाँ पे, हाई वोल्टेज जो आती है, हाई वोल्टेज 2 जीना डायोड पे आती हैं, जो कि हमारी दोस्तों मतलब रेजिस्टेंस पे आकर के जीना डायोड पे आती हैं, जो कि हमारे दोस्तों 12-12 वोल्ट में कन्वर्ट करता है, चाहे वो आए कितने भी, लेकिन 12-12 वोल्ट में कन्वर्ट करेगा। वो 12 वोल्ट इसे चलाने के लिए होती है, माइनस के 12 और प्लस के 12। तो वो चीज हम देखेंगे कि सही है नहीं है। तो रेजिस्टेंस का एक सिरा जीना डायोड की तरफ जुड़ा हुआ था, इधर का ये यहाँ से, और इधर इस वाले रेजिस्टेंस का भी एक सिरा जीना डायोड से जुड़ा हुआ था। तो यहाँ से जो रेजिस्टेंस से जो वोल्टेज आती है वो हाई आती है, लेकिन उसको डायोड क्या करता है, ये 12 वोल्ट का जीना डायोड लगा हुआ है, ये 12 वोल्ट में फिक्स कर देता है। और वो चीज हम देखेंगे कि 12 वोल्ट हमारी बननी है नहीं बननी है। तो एक प्रो फिर से ग्राउंड करते हैं, ये हमने ग्राउंड कर दी। अब उसको देखेंगे कि जहां से भाई ये रेजिस्टेंस लग रही थी, यहाँ लग रही थी इस पॉइंट पे, तो हम देखेंगे इस पॉइंट पे प्लस वोल्टेज है या माइनस वोल्टेज है। तो आप देखेंगे, यहाँ से देखते हैं, चलिए ये अभी सेट जो है चालू है, और यहाँ पे वोल्टेज देखेंगे कि कितनी बननी है। इधर देखते हैं, यहाँ पर तो दोस्तों अभी हमारी जो है यहाँ पे कोई भी वोल्टेज बनने को हमें नहीं दिखाई दे रही। तो यहाँ से ग्राउंड वाले पॉइंट से अटैच करते हैं एक बार, तो क्या होता है, इसकी ग्राउंड अलग हो क्या पता। तो यहाँ से ग्राउंड अटैच किया, ये देखिए माइनस के 26 वोल्ट इस रेजिस्टेंस पे, और प्लस के 26 वोल्ट इस रेजिस्टेंस पे, मतलब जहां से रेजिस्टेंस लगी हुई थी, यहाँ से ये यहाँ से लगी हुई थी। अब ये क्या है कि यहाँ पे 220 ओम की रेजिस्टेंस लगी हुई है दो, ये 220 ओम की रेजिस्टेंस लगी हुई है। रेजिस्टेंस का इधर का सिरा तो हमारा माइनस वोल्ट से कनेक्ट है, उधर का रेजिस्टेंस का सिरा प्लस वोल्ट से कनेक्ट है। अब ये जो रेजिस्टेंस दूसरा सिरा जो जा रहा है, ये सीधा हमारा इस वाले सेक्शन में जा रहा है ऑडियो बोर्ड में। अब ऑडियो बोर्ड में जो जा रहा है ना, वो डायरेक्ट भाई 35 मतलब 25-26 वोल्ट से चलेगा तो खराब हो जाएगा। तो उसमें क्या किया गया, एक जीना डायोड लगा दिया यहाँ पे, जीना डायोड लगा दिया, उसका भाई प्लस की तरफ अगर प्लस वोल्टेज है तो प्लस पट्टी की तरफ रख दिया, बाकी ग्राउंड की तरफ। अगर यहाँ माइनस वोल्टेज है तो बिना पट्टी वाला रख दिया, और उसका प्लस बाकी ग्राउंड की तरफ, इस तरह से कर दिया। अभी समझ में आ जाएगा आपको सिंपली करना क्या है। तो यहाँ पे आपको देखना है कि वोल्टेज ड्रॉप कौन से के हो रहे हैं, वोल्टेज ड्रॉप कौन से के हो रहे हैं, क्योंकि इसमें से कोई सी वोल्टेज अगर ड्रॉप होगी या जैसे ये हटा हुआ है तो दिक्कत बनाएगा। तो सबसे पहले हम करते क्या है, इस पीसीबी को यहाँ से एक बार खोल लेते हैं। उसमें होगा क्या, इसे हम काफी आसानी से फिर रिपेयर कर पाएंगे, और इसे रिपेयर करने में बड़ा इजी होगा काम। तो यहाँ से अभी जल्दी से इसे खोल लेते हैं हम। तो यहाँ से हमने सर्किट को दोस्तों खोल लिया, आप देख सकते हैं। सर्किट को खोलने के बाद यहाँ से पावर जो है पहले इसकी हटा देते हैं, इसकी पावर जो है बंद करते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पे काफी ज्यादा हीटिंग हुआ है। हीटिंग कब होता है, जब दोस्तों इसमें कहीं ना कहीं हमारा ज्यादा शॉर्टिंग हो। तो सबसे पहले रेजिस्टेंस की दोनों की एक बार वैल्यू चेक कर लेंगे। जैसे यहाँ से रेजिस्टेंस हिट होती है, ये 220 ओम की रेजिस्टेंस लगी होती है, 220 10 या 200 ओम के आसपास रेजिस्टेंस होती है। तो 148 146 के आसपास है, ये 208 ओम की है। तो इसमें दोस्तों पूरी हमें वैल्यू लगानी पड़ेगी 220 ओम फिक्स वाली। हम यहाँ से रेजिस्टेंस दोनों न्यू लेंगे, हमने दो रेजिस्टेंस यहाँ से न्यू ले लिए। कहाँ है भाई इसका सिरा, ये हम यहाँ से रेजिस्टेंस नहीं ले लेंगे। उससे पहले दोस्तों हम रेजिस्टेंस लगाने से पहले क्या काम करेंगे कि यहाँ पे जो हमारे जिना डायोड लगे हुए हैं दोनों, ये जिना डायोड एक बार चेक करने पड़ेंगे, क्योंकि अगर ये जिना डायोड हमारे शॉर्ट हुए तो दोस्तों रेजिस्टेंस आपकी खराब हो जाएगी। तो पहले ये वाला जिना डायोड चेक करते हैं। ये देखिए दोस्तों शॉर्टिंग दिखा रहा है, ये देख सकते हैं। दूसरा चेक करते हैं,
ये भी शॉर्टिंग दिखा रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये वाला जेनर डायोड भी हमारा शॉर्ट है। ये पलट करके देखते हैं, ये देखिए ये दोनों के दोनों जेनर डायोड जो है हमारे शॉर्ट हो चुके हैं। अब हमें दोस्तों क्या करना होगा, ये दोनों जेनर डायोड हमें चेंज करने होंगे। तो हम देख सकते हैं 12 वोल्ट का जेनर डायोड ले लिया है। यहाँ पे आपको 1 एम्पियर 2 एम्पियर का कोई सा भी जेनर डायोड ले लेना है, लेकिन हम मोटे वाला लेंगे वही जो इसका साइज है। तो ये देख सकते हैं हमने 2 जेनर डायोड ले लिए हैं जो कि बिल्कुल नए हैं, 12 वोल्ट वाले लिए हैं। जेनर डायोड की वैल्यू चेक करनी हमने बताई रखी है आपको, कैसे चेक करनी है कि जेनर डायोड खराब कैसे है ठीक कैसे है। तो यहाँ से अभी हम क्या करेंगे, इस रेजिस्टेंस को भी अलग रख देंगे, जेनर डायोड को भी अलग रख देंगे, और अभी आपको बताते हैं कैसे आपको लगाना है और क्या आपको करना है इसके अंदर। तो यहाँ से पहले ये रेजिस्टेंस जो है हमने निकाल लेनी है। इन रेजिस्टेंस को हम यहाँ से बाहर निकालते हैं। देखिए ऐसे ही लगी हुई थी ये, तो इसको हटा देते हैं दोस्तों दोनों रेजिस्टेंसों को, और दोनों ही हमें जेनर डायोड निकालने होंगे। तो हमने जेनर डायोड यहाँ से निकाल दिए, और बिना जेनर डायोड लगाए हुए आपको रेजिस्टेंस नहीं लगानी है। अगर आपने ऐसी लगा दी तो समझ लो आपका ये सर्किट की आईसी वगैरह गई। अगर सर्किट की आईसी वगैरह गई तो फिर काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा, इसे रिपेयर करना हो तो जाएगा। तो देख सकते हैं दोस्तों हमने दोनों जेनर डायोड लगा दिए, हटा दिए हैं इसके। अब यहाँ पे जेनर डायोड की डायरेक्शन देखो आप, सबसे पहले यहाँ पे डायरेक्शन देखो, आप खुद ही देख सकते हैं। ये देखिए एक जेनर डायोड की डायरेक्शन इधर को है और एक जेनर डायोड की डायरेक्शन इधर को है, क्योंकि दोस्तों इधर माइनस वोल्टेज है, इधर प्लस वोल्टेज है। और यहाँ पे ही देख सकते हैं रेजिस्टेंस आ रही है, और रेजिस्टेंस सीधा इन कैपेसिटर पे जा रही है। आप खुद देखिए, यहाँ से देखो, ये यहाँ पे हमारा आया, यहाँ से इतने एरिया में है बस, यहाँ से तो बाकी ये थोड़ा बहुत सिग्नल देने के लिए होगा 12 वोल्ट। इस कैपेसिटर पे प्लस गया, इस कैपेसिटर में माइनस गया, ठीक है ना। तो यहाँ पे एक उल्टा लगेगा एक सीधा लगेगा, और ऐसे यहाँ से यहाँ तक रेजिस्टेंस लगेगी, यहाँ से यहाँ तक रेजिस्टेंस लगेगी 220 ओम की। तो इस तरह से इसका मैकेनिज्म है यहाँ पे। अब इसको यहाँ पे चलिए हम लगाते हैं, तो फिर देखेंगे इसके अंदर ऑडियो वगैरह आती है नहीं आती है। नहीं आती तो बाकी काम करेंगे, इसके अंदर कुछ और भी होगा, दिक्कत तो इसके अंदर कुछ और भी हो सकती है। पहले तो जो हमें फॉल्ट दिख रहा है वो रिपेयर करेंगे यहाँ से, और फिर जो नहीं दिख रहा है जो विलुप्त है फिर उस पर काम करेंगे। पर ठीक इसके ठीक तो इसे कर देंगे, ठीक है ना। तो हम इसे यहाँ से सफा कर लेते हैं पहले इसकी पिनों को। तो हमने साफ कर दी है, ये देख सकते हैं काफी अच्छे से साफ कर दी है। अब इसके यहाँ पे जेनर डायोड को लगा देते हैं। एक उल्टी तरफ से लगेगा और एक हमारा सीधी तरफ से लगेगा। ये हमने यहाँ से लगा दिया, ये देख सकते हैं, ठीक है। अब इसको यहाँ से हम दोस्तों रेजिस्टेंस भी लगा लेंगे साथ के साथ। रेजिस्टेंस को आप उठाकर भी लगा सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है। आप इसे बैठाकर भी लगा सकते हैं, बैठाकर लगा दो कोई दिक्कत नहीं है। वो गर्म जब ही होएगी दोस्तों जब हमारी शॉर्टिंग हो जाएगी, वरना इससे पहले नहीं होगी। और वो दोस्तों शॉर्टिंग में ऊपर हो चाहे नीचे हो, खराब तो जब होएगी तो होएगी, उसमें ना आप रोक सकते ना हम रोक सकते। अब ये खराब किस वजह से हुई पहले ये समझना है हमें। खराब किस वजह से हुई होगी दोस्तों, यहाँ पे ऐसा होता है कि ऑडियो सेक्शन में कोई त्रुटि आ जाती है। त्रुटि का मतलब जैसे आपने कोई अलग से डिवाइस लगाया हो ऑक्स के लिए, और उसके अंदर करंट हो, मतलब करंट ज़्यादा हो, तो उसकी वजह से दिक्कत आती है। जैसे आपने कोई भी एक डिवाइस लगाया गाना वाना बजाने के लिए, तो उसमें होता क्या है कि किसी किसी डिवाइस में आउटपुट में करंट आता है, तो वहाँ से ये सेंस नहीं कर पाते, उसमें प्रॉब्लम आ जाती है, इस वजह से ख़राब हो जाती है। मतलब एम्पेयर ज़्यादा हो जाते हैं उसके, लेकिन ये 1-1.5 एम्पेयर का ही लगाया गया होता है सर्किट। तो टोटली हमें करना क्या है, यहाँ पे 12-12 वोल्टेज बनानी है, 12 माइनस 12 प्लस, तभी हमारा सर्किट अच्छे चल पाएगा। वरना दोस्तों इसके अंदर प्रॉब्लम आती रहेगी और ये खराब होता रहेगा। तो देख सकते हैं दोस्तों हमने यहाँ पे सोल्डिंग कर दी है। अभी इसके वायर को एक्स्ट्रा कट कर लेते हैं यहाँ से। फिर यहाँ पे जो है वोल्टेज चेक करेंगे। यहाँ से 1-2 प्रिंट भी खराब से हो रहे हैं, उसको बनाएंगे दोबारा से। तो यहाँ से एक प्रिंट भी खराब सा हो रहा है थोड़ा सा, इसको भी सोल्डर करेंगे। सही है अप्रोक्स वैसे।
ठीक है, चलिए एक बार इसे सीधा करते हैं, इसकी वोल्टेज चेक करते हैं फिर से, क्योंकि 12 प्लस 12 माइनस ये वोल्टेज हमारी आनी चाहिए। ये देख सकते हैं ये लग चुके हैं, काफी अच्छे से सुंदर लग रहे हैं अब लगे हुए। पहले बड़े गंदे तरीके से लगा रखे थे किसी ने। तो अब हम यहाँ पे वोल्टेज देते हैं। सेट को ऑन करने के लिए हमने वोल्टेज दिए, और अब 12 माइनस और 12 प्लस वोल्टेज चेक कर लेते हैं। तो वही ग्राउंड पॉइंट यहाँ पर है इसका। यहाँ पे देखते हैं कितनी वोल्टेज है। अभी शायद सेट ऑन नहीं हुआ है। अभी ऑन ऑफ है हमारा सेट। इसको यहाँ से ऑन करते हैं और अभी वोल्टेज चेक करेंगे। तो यहाँ से फिर से चेक करते हैं ग्राउंड। यहाँ पे प्लस वोल्टेज आनी चाहिए। ये 5.3 दिखा रहा है, ये अभी माइनस में जा रहा है। शायद यहाँ से कोई दिक्कत है, अभी देखेंगे। माइनस के 23 वोल्टेज है। इधर देखते हैं प्लस के 23 वोल्टेज है, नहीं है। प्लस के 23 वोल्टेज है, माइनस के 5 वोल्ट 5 वोल्ट, और यहाँ से प्लस के। अभी भी दोस्तों जो जिनर डायोड है वो शॉर्टिंग दिखा रहा है। रीजन क्या हो सकता है कि दोस्तों इसके अंदर कोई सी आईसी भी शॉर्ट हो सकती है। ये देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे एक आईसी काफ़ी ज़्यादा ओवर हीट हो रही है। यहाँ पे आईसी जो है काफ़ी ज़्यादा ओवर हीट हो रही है 4558। तो ये हमारा ऐसा हो सकता है करंट ये ड्रॉप कर रही हो। तो इस आईसी को हम यहाँ से बाहर निकालेंगे और अभी चेक करेंगे। दोस्तों फॉल्ट काफ़ी ज़्यादा होते हैं तो समय लग जाता है। अभी हमने लाइन को बंद कर दिया है, तो इसे जल्दी से यहाँ से बाहर निकालते हैं इस आईसी को, और अभी देखेंगे कि इसके अंदर फॉल्ट है या नहीं है। काफ़ी ज़्यादा हीट हो रही है। तो आईसी हमने बाहर निकाल दी है। तो अभी देख लेंगे एक बार चला करके इसको कि हमारी माइनस प्लस वोल्टेज सही बनी है या नहीं बनी है। तो एक बार वोल्टेज चेक कर लेते हैं फिर से। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे प्लस के 12 वोल्टेज और यहाँ पर माइनस के 12 वोल्टेज, जो कि बिल्कुल सही बन चुके हैं। आप देख सकते हैं। अब देखना यहाँ पे आराम से देख लो, यहाँ पे प्लस के 12 वोल्टेज हैं जो कि सही है, और यहाँ पे माइनस के 12 वोल्टेज जो कि बिल्कुल करेक्ट है। यानी कि इसका मतलब ये जो हमारे सर्किट में आईसी लगी हुई थी, ये JRC 4558, ये हमारी खराब हो चुकी है। तो इसको यहाँ पे हम चेंज करेंगे दोस्तों। ये शॉर्ट हो चुकी है आईसी, क्योंकि इसकी VCC पॉइंट जो है वो शॉर्ट हो चुका होगा। तो हमें इसे चेंज करना होगा। वैसे ये चेक करना इजी होता है इसको। तो चलिए दोस्तों से हम चेंज करते हैं यहाँ से। तो यहाँ से दोस्तों हमने आईसी ले ली है 4558, देख सकते हैं आप, और हम इसमें से JRC की ही आईसी लेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारे पास JRC की 4558 आईसी है। तो हम ये नया पीस लगाएंगे इसके अंदर। तो हम इसको ले लेते हैं और अभी यहाँ से करंट को ऑफ करते हैं। तो हमने करंट कर दिया है इसका ऑफ, और यहाँ से दोस्तों इसको यहाँ पे इनर्ट करेंगे। पहले यहाँ पे सोल्डर साफ करेंगे इसका। देखिए दोस्तों, कभी कभार ऐसा होता है एक झटके में फॉल्ट निकल जाता है, कभी कभार जो है ना फॉल्ट ढूंढना पड़ता है, और इसमें इन चीज़ों में समय लगता है। तो दोस्तों वीडियो कंप्लीट देखा करें अगर आप नया टेक्नीशियन हैं और काफ़ी अच्छे से आप सीखना चाह रहे हैं। तो प्लीज़ यार एक आपसे हाथ जोड़ कर निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करो। आपसे बहुत ज़्यादा विनती रहती है। इससे होता क्या है कि हम आगे बढ़ने का हमें मौका मिलता है, हम आगे बढ़ते हैं और अच्छे से आपके लिए काम करते रहते हैं। तो उस कंडीशन में अगर आप सब्सक्राइब करते हैं ना, जो बंदे नए रहते हैं, तो हमें काफ़ी अच्छा लगता है दोस्तों, और रिपेयर करने में मज़ा आता है फिर, और सिखाने में भी। हमारा जो एम्स है दोस्तों यही है कि हर कोई बंदा जो दोस्तों रोजगार मिले बंदे को, बस बेरोजगार ना रहे हमारे इंडिया में। जो दोस्तों थोड़ा बहुत पढ़े लिखे हुए हैं, मतलब काम को कर लेते हैं इसको। तो यहाँ से इस आईसी को अब चेंज करते हैं भाई। तो हमने नई आईसी ली यहाँ पे, और इसको यहाँ पे इंस्टॉल कर देते हैं। और इस पे यहाँ पे हम सोल्डर कर लेते हैं इसकी पिनों पे। एक पे सोल्डर किया,
सीधा कर लेते हैं इसको, बाकी पिनों पे भी सोल्डर करते हैं। तो हमने यहाँ से सोल्डर कर दिया है आईसी को, देख सकते हैं यहाँ 45 टन आईसी जो है वो बिल्कुल न्यू डल चुकी है JRC की। ठीक है, एक बार इसे पीसीबी को सीधा कर लेते हैं और फिर से वोल्टेज चेक करते हैं इसकी। सर्किट के अंदर लाइन दी हमने, वोल्टेज चेक करते हैं फिर से। तो आप देख सकते हैं वोल्टेज हमारी फिर से ड्रॉप हो चुकी हैं और यहाँ पे जो है आईसी हमारी हीट होने लगी है। इसका मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं और भी दिक्कत है इसके अंदर। और देख सकते हैं यहाँ पे प्रोटेक्शन मोड आ चुका है, अभी दिखाता हूँ, प्रोटेक्शन से रिमूव हो चुकी है। एक बार फिर से वोल्टेज चेक करते हैं, अभी क्या पता ये काम कर गया हो। तो 2.2 वोल्टेज आ रही है। एक बार सप्लाई को फिर से बंद करके चालू करते हैं क्योंकि प्रोटेक्शन मोड में थी। तो फिर से चेक करते हैं, तो प्लस के 12 वोल्टेज, माइनस के 12 वोल्टेज जो कि आ रहे हैं। अब हमें दोस्तों ऑडियो दे करके एक बार चेक कर लेना है इस पे। अब हमें यहाँ से ऑडियो ले लेना है, तो यहाँ से हम एक बार ऑडियो लेते हैं इससे और इसे चेक करते हैं कि ये चला है नहीं चला है, क्योंकि दोस्तों तार अगर लूज रह जाता है तब भी प्रोटेक्शन मोड में आ जाता है आपका एम्पलीफायर। तो अभी हम चेक कर लेते हैं इसको। अभी रेड लाइट में आ गया था क्योंकि दोस्तों वायर इसके लूज थे। तो एक बार हम इसमें ऑडियो देते हैं। तो ऑडियो देने का पता कैसे लगेगा, आप देख सकते हैं, इनसे पता लग जाएगा। अभी मैं इसको सही से एक बार कनेक्ट करता हूँ स्पीकर को। अब मैं यहाँ पे इसके जो कनेक्शन थे ऑडियो वगैरह के ये दे देता हूँ। अभी पता लग जाएगा कि हमारा सर्किट चला है नहीं चला है। वैसे कहीं और दिक्कत नहीं होनी चाहिए इसके अंदर, ये दिक्कत थी। तो इसके अंदर यहाँ से हम ऑडियो देते हैं। यहाँ से हमने ऑडियो दी, इसे वायर को हटा करके एक बार साउंड प्ले करेंगे इसके अंदर। दोबारा लगाते हैं वायर को। तो एक बार दोस्तों हम यहाँ से आपको साउंड दिखाते हैं। ये बैंटी साइड डाउन है इसलिए प्रोटेक्शन मोड में आ रही है, या तो ये वायर लूज है। एक चलिए यहाँ से चेक करते हैं इसको। अभी इसका प्रोटेक्शन मोड हम चेक करते हैं कि प्रोटेक्ट बार बार क्यों आ रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ग्रीन रेड लाइट जो है बार बार प्रोटेक्ट में आ जा रही है। उसका रीजन क्या हो सकता है कि यहाँ से या तो ये वोल्टेज थोड़ी सी लो हो या वोल्टेज हाई हो बैटरी की। एक हम थोड़ी सी ये लो कर लेते हैं और फिर से एक बार बंद करके चालू करते हैं और इसे डायरेक्ट लगाते हैं। पहले हमने सीरीज में लगा रखा था। तो फ्रेंड्स इसमें जो भी प्रॉब्लम है हमारी ना ऑडियो आईसी की प्रॉब्लम हो सकती है, वो अभी चेक करेंगे फिर आपको दिखाते हैं।